ये महिला अपने बच्चे के साथ इस कार में फंस चुकी है क्योंकि बाहर एक पागल कुत्ता इनके बाहर निकलने का इंतजार कर रहा है। उनकी गाड़ी बंद पड़ चुकी है जो स्टार्ट नहीं हो रही है। वो बिल्कुल बाहर नहीं आ सकते क्योंकि अगर वो बाहर आए तो कुत्ता उन्हें नोच खाएगा। इसलिए दोनों कार में बैठे हुए हैं। अब बैठे बैठे रात हो जाती है पर कुत्ता अभी भी बाहर ही है, इसलिए दोनों कार में ही सो जाते हैं। अगली सुबह बाहर कुत्ता दिखाई नहीं देता, इसलिए महिला कार से बाहर निकलती है। वो कार के नीचे चेक करती है पर कुत्ता उसके पीछे आ चुका था और वो उस महिला पर हमला कर देता है। महिला जान बचाकर दोबारा कार के अंदर चली जाती है। अब वो बुरी तरह जख्मी थी क्योंकि कुत्ते ने उसे काट लिया था। इन सब के कारण बच्चा बहुत डर चुका था, इसलिए अचानक बच्चे की तबीयत खराब होने लगती है। अब वो अपने बच्चे की जान बचाने के लिए गाड़ी से उतरने का फैसला करती है क्योंकि इन्हें यहाँ फंसे हुए 2 दिन हो चुके थे। एक पुलिस वाला भी उन्हें ढूंढता हुआ इधर आया था लेकिन कुत्ते ने उसे भी काट कर